सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, हमारी अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कैटल फार्मिंग को बाकायदा कामयाब बिजनेस बनाने के लिए जदीद इकदामात उठाने की ज़रूरत है। अक्सर दोस्त कहते हैं कि हमने जानवर रखे हुए हैं और हमें किसी किस्म का कोई मुनाफा नहीं आ रहा। तो इसी के लिए थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करेंगे, आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि भाई किस तरह से इसको चलाया जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं। मेरा नाम है तारक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें। आज के दौर में कारोबारी सोच के साथ कैटल फार्मिंग की जाए तो ये एक कामयाब बिजनेस बन सकता है। आमतौर पर ज़िम्मेदार समझते हैं कि पैसा लगाने के बावजूद इन्हें इस काम में से मुनाफा नहीं मिलता। पैसा इस वक्त मिलेगा जब फार्मिंग के हर पहलू को मद्देनज़र रख के इन्वेस्टमेंट की जाएगी। आपके वसाइल, हालात, मार्केट मार्केट का इल्म और आपका मेयार और जदीद तरीक़ों से वाकफ़ियत, ये सब इन्वेस्टमेंट में ही आता है। यकीनन पैसा इसमें बुनियादी अहमियत रखता है। ज़्यादातर रकम बुनियादी अखराजात पर ख़र्च होती है, जिनमें बिल्डिंग, जानवर जानवरों पर जो अखराजात होते हैं, या फिर मशीनरी या आलात और ख़ुराक शामिल है। इन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा पैसा खर्च होता है। अमूमन हम इस जगह आकर ब्रेक लगा देते हैं और अपने आप को अक्ले कुल समझते हुए काम शुरू कर देते हैं, जबकि इन तमाम वसाइल का बेहतरीन इस्तेमाल और इनसे ज़्यादा फ़ायदा उठाना और नुकसानदा गलतियों से बचना नहायत अहम है, वरना तमाम इन्वेस्टमेंट दाव पर लग जाती है। इसलिए अगर आप अपने फार्म की पेशावराना रहनुमाई पर कुछ रकम खर्च कर भी लें तो गैर ज़रूरी अखराजात से बचत कर सकते हैं। अपने जानवरों की खुराक, रहायश और सेहत को पहले से बेहतर बना सकते हैं। कैटल फार्म पर जो भी जानवर रखे जाते हैं, इनकी मुकम्मल सेहत का ख्याल रखना और इनकी बढ़ोतरी के लिए इक़दामात उठाकर इसको मुनाफा बख्श कारोबार बनाया जा सकता है। तो दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं होता कि बस पैसा ही लगाना है एक जानवर ख़रीदने के ऊपर। तो इसके लिए जो अखराजात आपके पास जो भी पैसा है, आप उसकी रहायश को सही बनाएंगे। अगर आपका कुछ तजर्बा नहीं है, आपको इसके बारे में इल्म नहीं है, तो आप जो पेशा वराना लोग हैं, जिस तरह डॉक्टर हो गए या फिर दूसरे लोग हो गए, उनके साथ आप ज़रूर मशवरा करें, वो आपको बताएंगे। और अगर वो उनकी थोड़ी बहुत ही फ़ीस होती है तो उसको पे करने से आपके कारोबार में या आपके मुनाफे में फ़र्क नहीं आएगा, बल्कि ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप जो फ़जूल अखराजात हैं उससे बचत करके आप ज़्यादा जो है अच्छी जगह पे पैसा लगा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इनकम हासिल कर सकते हैं। तो इस सब के लिए जो है फार्म बनाना और उसकी खुराक के बारे में जो है बंदोबस्त करना, फिर उसके रहन सहन, उसकी सेहत जो जानवर की है उसके बारे में मुकम्मल काम करना, ये बग़ैर इंसान रहनुमाई हासिल किए और जदीद तरीके से जो है इसको किया जाए तो फिर आपको ज़्यादा मुनाफा होगा, ज़्यादा बचत आएगी। नहीं तो फिर नुकसान तो पहले भी हो रहा है, वो तो होता रहेगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो आपसे फिर हमारी वही एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो को अपने फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में शेयर कीजिए। और दोस्तों, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। फिर मिलेंगे आपको एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए।